अरे कल्लू पूरे दिन भर फोन में क्या देखता रहता है? जल्दी जाओ मुर्गियों को दाना डाल के आओ। मैं फोन में गेम खेल रहा था। अच्छा ठीक है, मैं अभी डाल के आता हूँ। अरे यार, मैं तो गेम को हारने वाला हूँ। जल्दी से मुर्गियों को दाना डाल देता हूँ, फिर आराम से वही कुर्सी पे बैठ कर खेलूंगा। राजू जल्दी चलो, आज तो हमें खेत का पूरा काम करना है। अरे लेकिन ये क्या, मुर्गियों के घर का दरवाजा तो खुला पड़ा है। कल्लू को बोला था दाना डालने के लिए, ठीक से संभाला भी नहीं जाता उससे। पूरी 10 मुर्गियाँ थी, लेकिन राजू ये तो 9 ही रह गई है। एक कहाँ गई? अरे हाँ चंपा, सच में ये तो 9 ही रह गई है। हमें कल्लू के पास जाके पूछना पड़ेगा। अरे कल्लू, घर में तो सिर्फ 9 ही मुर्गियाँ है, एक मुर्गी कहाँ गई? कहीं तूने नाश्ता तो नहीं कर लिया उसका? राजू ऐसा मत कहो उसको। मैंने उसको नहीं खाया है, रुको मैं अभी उसको ढूंढ के लाता हूँ। गाइस, नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना।